بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین وہ کون سی بنیادی وجوہات ہیں جن کے لیے انشورنس کے متعلقہ ایک ماہر وکیل ایک ماہر ایڈوکیٹ سے آپ کو فوراً رابطہ کرنا جو ہے وہ ضروری ہوتا ہے اور سب سے جو ضروری اس بات کو کیوں آپ اس کو اگنور نہ کریں آپ نارمل کیس کو نہ لیں تو وہ کون سی بنیادی وجوہات ہیں پوچھتے ہیں ایڈوکیٹ الیساندرو بیزونی سے allora prossima domanda è in quali casi devo davvero fondamentalmente avere un avvocato esperto dell'assicurazione? Allora, i casi in cui è davvero consigliabile avere un avvocato esperto in materia sono due principalmente. Innanzitutto nei sinistri stradali in cui magari il conducente o uno dei passeggeri perde la vita, quindi un incidente stradale con esito mortale, oppure se dall'incidente stradale derivano delle lesioni molto gravi. Perché è molto importante avere un avvocato esperto in assicurazioni? Perché quando si verificano questo tipo di incidenti, il tribunale competente del luogo apre sempre un fascicolo penale, un procedimento penale, in quanto è fondamentale ricostruire l'esatta dinamica dell'incidente, cioè diciamo in parole povere capire di chi è la colpa. Quindi in questi casi il pubblico ministero nomina un ingegnere che deve ricostruire la dinamica del sinistro. Questa procedura avviene a pochissimi giorni dal fatto e quindi è molto importante rivolgersi subito fin dall'inizio a un avvocato, in quanto è indispensabile che questo avvocato nomini a sua volta un ingegnere di parte che affianchi l'ingegnere del tribunale in queste operazioni peritali di ricostruzioni del sinistro. Il nostro studio in questi casi di incidenti mortali o gravi è disponibile anche a recarsi fuori provincia, fuori dalla Lombardia, in tutta Italia, recarsi presso i familiari delle vittime, prestare assistenza immediata a domicilio senza nessun costo aggiuntivo, al fine di consigliare le mosse da svolgere. Non è importante, infatti, che la causa venga seguita da un avvocato locale che abita, diciamo, nella città o vicino alla città dove è avvenuto l'incidente stradale. L'importante è contattare un avvocato esperto che a volte, soprattutto nei casi più gravi, come stiamo dicendo, è in grado di far risarcire delle somme che possono essere anche il doppio rispetto a quella che potrebbero essere ottenute da un avvocato non esperto. In questi casi, ma in tutti i casi di risarcimento danni, il nostro studio legale non chiede acconti o anticipi per l'attività legale prestata. Il compenso all'avvocato viene pattuito a inizio della pratica con il cliente, viene fatto un preventivo che viene firmato sia dall'avvocato che dal cliente o dai familiari del cliente, e il pagamento avverrà solamente una volta che il risarcimento è stato ottenuto dall'assicurazione. Poi parlerei anche degli aspetti penali, però magari lo facciamo come domanda successiva, se sei d'accordo. Ok, certo. Allora, prima che gli agenti stanno chiedendo il vostro numero di ufficio, poi le traduco. Se mi dica, io lo scrivo in commento e così vedono. Già, allora, 0372. Sì, 24400. 24400, 0372, 24400. Esattamente. Avvocato Alessandro Besoni साहब का जी ऑफिस का नंबर है मैंने लिख दिया है अपने कमेंट्स में सारे दोस्त देख सकते हैं 0372
04 00 03 7 22 44 00 ये नंबर है इनके ऑफिस का और आप इनको ऑफिस टाइम जो है वो रब्ता कर सकते हैं। आखिरी सवाल जो हमने इनसे किया था उससे एक छोटा सा सवाल लास्ट में भी लेते हैं, वो ये था कि अगर वो कौन सी बुनियादी वजूहत हैं जिनके जिनके जिनकी वजह से आपको माहिर कानून से जो वकील है उससे रब्ता करना चाहिए। तो एडवोकेट साहब का कहना है कि जो दो बड़ी वजह होती हैं वो बहुत ज्यादा जरूरी होती हैं, उनकी वजह से आपको फौरन वकील से रब्ता करना चाहिए। अगर खुदा न खास्ता रोड एक्सीडेंट में किसी की वफात हो जाती है तो उस सूरत में, और अगर बहुत ज्यादा जख्मी हो जाते हैं तो उस सूरत में भी। लेकिन मेरा मशवरा यही है आपको, जो मेरा एक्सपीरियंस है, मेरे साथ ऐसे कई वाकयात हुए हैं गाड़ी चलाते हुए पिछले सालों से, कि जो इंश्योरेंस के माहिर वकील हैं यकीनन उससे राबता करना, जो ही आपको इस तरह का कोई मसला बने तो वो नहायत फायदेमंद होगा। अच्छा, इन दो सूरतों में एडवोकेट साहब का कहना कि आप फौरन वकील से राबता करें। उसके बाद क्योंकि अगर खुदा न खास्ता किसी की वफात होती है तो जो पुलिस केस बनाती है वो ऑटोमेटिक अदालत में जाता है, और अदालत जो है वो एक केस खोल देती है, और वहां पर अदालत जो है जो वफात पा गया या जो जख्मी हो गए उनके जो वारिस हैं या उनका कोई दोस्त है कजन है उनको वो बुलाती है, कहती है कि आप अपना वकील हायर करें, अपने वकील का नाम दें। तो उस वक्त अदालत में केस को जारी रखने के लिए आपको एक वकील की जरूरत होती है, और वकील साहब का एडवोकेट साहब का ये भी कहना है कि इस किस्म के वाकयात के लिए सिर्फ आपको स्पेशल एडवोकेट जो माहिर सिर्फ प्रोफेशनल वकील है उसी से ही राबता करना चाहिए। याद होगा मैंने माउरिसियो नारदोसा साहब के प्रोग्राम में आपको बताया था कि हर वकील इटली में हर एक शोबे का स्पेशलिस्ट है। खुदा के लिए मैं दोबारा आपको कहता हूं, ये पाकिस्तान इंडिया बांग्लादेश नहीं है, यहाँ पे हर वकील का एक अपना शोभा है। देखें आज मैं अलेसांद्रो साहब के साथ प्रोग्राम कर रहा हूं, ये माहिर है, स्पेशल है सिर्फ रोड एक्सीडेंट के, इनफुर्तूनियों के, मलातियों के और इस तरह के जो भी हैं अपने दूसरे रिलेटेड केस। लेकिन जब माउरिसियो साहब से प्रोग्राम किया तो वो इमिग्रेशन के, यानी हर एक वकील अपने शोबे का स्पेशलिस्ट है। एडवोकेट अलेसांद्रो वेजोनी साहब का कहना है कि आप स्पेशल जो माहिर प्रोफेशनल वकील होता है उससे राबता करें, इस सूरत में अदालत जब केस खोलेगी तो वो आपका वकील केस को फॉलो करेगा। अच्छा, इसके साथ उनका कहना है कि जो उनका स्टूडियो है उनके वालिद साहब सुप्रीम कोर्ट के हायर वकील हैं और उनके साथ इनके ऑफिस में वो भी बैठते हैं, वो भी केस को डील करते हैं, वो रोम तक जाते हैं और बड़े बड़े केस आज तक उन्होंने किए। क्योंकि आपको याद है शुरू में उन्होंने कहा था कि हमें 50 साल हो गए हैं क्रेमोना में बैठे हुए और हमारा दफ्तर वहीं पे है जहां पे आज से 50 साल पहले था। बड़ी बात है, एक बहुत बड़ा अरसा है जो इनका ऑफिस है। तो वो कहते हैं कि हमारे जो अदालत से जितने भी इस तरह के केस होते हैं वो हम फॉलो करते हैं, और इस तरह के केस में अगर ज्यादा जख्मी हो जाते हैं या किसी की वफात हो जाती है तो बहुत ज्यादा हद तक इंश्योरेंस का यही जो है उनका सेवा होता है कि वो जितनी जल्दी हो सके वो केस को रफा दफा करें और थोड़े बहुत पैसे क्लाइंट को देकर, लालच देकर उसको केस को बंद करें। तो इस सूरत में एडवोकेट अलेसांद्रो वेजोनी साहब भी और जो भी इससे रिलेटेड जितने भी एक्सीडेंट रिलेटेड माहिर कानून है वो अपना केस लेकर चलते रहते हैं, और इस सूरत में उन्होंने कहा है कि मैं जो हूं एज ए एडवोकेट सिर्फ आपको ये नहीं चाहिए कि आपका अगर रजोमिलिया में, बलोनिया में या कारपी में एक्सीडेंट हुआ है तो आप वहां के ही स्पेशल वकील से राबता करें, यानी वहां पे जो वकील हो, आप किसी भी जगह से वकील हायर कर सकते हैं जो स्पेशलिस्ट हो इससे के अलावा कि आप एक आम से वकील के पास चले जाएं। इनका जो स्टूडियो है वो भी पूरे इटली में, जो कहते हैं किसी भी जगह से भी अगर आप मुझसे राबता करते हैं तो आजकल कोविड की वजह से अदालतें भी जो है वो ऑनलाइन वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए वकीलों से वो बहस और मुबासा कर रही हैं, तो ये भी आपका केस जो है वो हैंडल कर सकते हैं। खुदा न खास्ता अगर किसी को जरूरत पड़ती है, उसको काम पे चोट लग जाती है, काम पे वो गिर जाता है, तो उस सूरत में एडवोकेट अलेसांद्रो साहब से आप राबता कर सकते हैं। नंबर मैंने नीचे लिख दिया था और आप दोस्त उसको नोट फरमा लें। ये कहीं भी आप हों तो इनका ऑफिस भी आपको सर्विसेज दे सकता है। साथ ये भी कह रहे हैं कि अगर हमको घर भी आना पड़ा तो हम वहां पर भी आके आपको असिस्टेंट कर सकते हैं और हमारी कोई फीस नहीं होगी, जब तक ना हम कोई एडवांस फीस लेते हैं, एडवोकेट अलेसांद्रो साहब कह रहे हैं,
ना हम कोई पैसे पहले मांगते हैं, हम केस लेकर चलते हैं, केस को देखते हैं, अगर हाँ केस में आपका हक है कि आपके पास आप उसमें राइट पर हैं तो केस को लेकर चलते हैं, और केस जब क्लोज होता है तो आपसे पहले तय कर लेते हैं कि हमारी ये कमीशन होगी, कितने परसेंट होगी। तो जब आप केस वो जीत जाते हैं तो उसके बाद जितने अखराजात होंगे, जो डॉक्टर के थे या उसके अलावा इनके ऑफिस के थे, जो के वकालत वकील के थे, जितने एक्सपेंसेस थे वो उसके बाद लेंगे, पहले ये आपसे कोई एक सेंट भी नहीं लेते।